तो आज का एक्सपेरिमेंट में तुम लोग क्या बनाने वाली हो? मिनी वाटरफॉल। मिनी वाटरफॉल। तो सारा मटेरियल है यहाँ? यस। तो फिर शुरू करो मिनी वाटरफॉल बनाने के लिए। पहले हम लोग मिनी वाटरफॉल को ज्वाइन कर लेना है। फिर हम लोग 1 चम्मच सिट्रिक एसिड लिया। फिर हम लोग इसको मिला लेंगे। ये पूरा अच्छी तरह से मिल गया, इसको डाल देना है। फिर हम लोग 50 ml पानी लिया। फिर 5 ml लिक्विड सौंफ लिया। अब डाल देना। अब इसको मिक्स करना है। ये मिक्सर को मिनी वाटरफॉल में डाल देना। तो ये तुम लोग का क्या था? मिनी वाटरफॉल। मिनी वाटरफॉल।